आपको सामने मटकी में नज़र आ रही होगी नीचे। कबूतर तो रखते ही हैं, साथ में ये भी रखते हैं, तो आप इनका भी शौक़ करें। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हमारे पास 5 कॉकटेल्स, जिसमें से एक पेयर है, 2 बेबीज़ है और एक मेल है। एक ये सामने बैठा है जो, और एक ये पेयर है। इसके पीछे जो है वो एक एस्टर्नर है, और एक ये दोनों बच्चे हैं। और अभी मटके के अंदर और भी बच्चे निकले हुए हैं। मैं वीडियो लगा दूंगा इसके आगे, आप देख लेना। हमारे पास पहले 7-8 थे, तो बीच बीच में एक करके 2 या 3 कॉकटेल ना वो एक्सपायर हो गए। वो पता नहीं कौन सी बीमारी आती है इनमें, रानी खेत कुछ ऐसी बीमारी आती है, जिसके कारण हमारे कॉकटेल 2 बच्चे थे, वैसे 4 बच्चे थे, 2 बचे, 2 मर गए। इतने बड़े थे, ये पूरे एडल्ट है। मुझे तो लग रहा है एडल्ट हो गए, लेकिन अभी पता नहीं एडल्ट हुए या नहीं। देखने में तो लग रहा है एडल्ट है, पर ये हीट पे नहीं है अभी। दोनों फीमेल लग रही है मेरे को, तो विस्लिंग नहीं करती है। ये 2 विस्लिंग करते, एक तो ये और ये एक जो बीच में बैठा है ना, ये 2 मेल है, ये दोनों विस्लिंग करते। ये सामने बैठा है जो, ये पेड़ है, इस मटकी के अंदर इसके बच्चे हैं। मैं अब वो वीडियो इसके आगे लगा दूंगा, आप वो वीडियो देख लेना। 3 मेरे ख्याल से 3 बच्चे हैं इसके अंदर। और 2 ये लो बर्ड फीमेल है, 2, एक ये ब्लैक कलर की है, एक येलो कलर की है। वो 3 बजीज है गाइस। एक तो ये मेल है बजीज, एक ये मेल बजीज है और 2 फीमेल बजीज है। आपको सामने मटकी में नज़र आ रही होगी नीचे। और एक ऊपर वाली मटकी में ये जो मटकी से झाँक के देख रही है ना, ये और एक नीचे वाली मटकी में ये 2 फीमेल है और ये एक मेल है। और ये 2 फीमेल लव बर्ड की है। और ये हमारे कॉकटेल है। हम कबूतर तो रखते ही हैं, साथ में ये भी रखते हैं, तो आप इनका भी शौक़ करें। आपको आवाज़ आ रही होगी, देखो मैं दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, और